4 घंटे के कड़े मशक्क़त के बाद अपन ने 8000 चिक्स ब्रायलर चिक्स को वैक्सीन करी है। अपन ने कल 8000 चिक्स को 4 घंटे में अपना मिशन कंप्लीट हो चुका है। 4 घंटे में वैक्सीन लगाओ मिशन। और आज की मॉडिलिटी अपन जितनी वैक्सीन लगी थी उसमें से 35 मॉडिलिटी निकली है और ये नॉर्मल हो गई है अपन वैक्सीन लगाने से। नहीं तो पर डे की 150 मॉडिलिटी हो रही है अपने फार्म में। इकोला के लिए वैक्सीन लगी है, इससे अपनी नॉर्मल हो चुकी है मॉडिलिटी।